हेलो गाइस, तो टेक बाबा चैनल में फिर से और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है गाइस। आज हम आपको बताएंगे, अगर आपका न्यू मोबाइल की खरीदे हो और ख़रीदने के बाद आपका मोबाइल में बहुत अच्छा साउंड आ रहे थे, लेकिन गाइस 2-3 मंथ बाद या 1 साल बाद आपका जो मोबाइल का जो साउंड क्वालिटी बहुत घटिया हो जाता है। मतलब जो साउंड है एक्चुअली जब खरीदे थे जो साउंड थे उस साउंड आपका मोबाइल में नहीं हो रहा है, ठीक है। इस प्रॉब्लम का हम सॉल्व करेंगे। जस्ट कुछ नहीं करना पड़ेगा आपको, जस्ट एक एप्लीकेशन डाउनलोड करने का। ये कौन सा एप्लीकेशन हम इस वीडियो के अंदर जानने वाले, तो प्लीज़ वीडियो को थोड़ा लाइक कर देना। अगर चैनल में पहले बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक बढ़िया सा कमेंट कर देना, ठीक है। तो चलो वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। गाइस, सबसे पहले आपको जो काम करना पड़ेगा, अगर आपका मोबाइल में देखो वॉल्यूम मेरा कितना है, फुल है, ठीक है। फुल में थोड़ा कम है। और हम अभी क्या करेंगे, आप जाएंगे प्ले स्टोर में। जैसे हम प्ले स्टोर में आ रहा है तो इससे आपको भी प्ले स्टोर में आ रहा होगा, ठीक है। तो आने के बाद आपको जस्ट यहाँ पर सर्च ऑप्शन दिखाएगा, तो सर्च ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। सर्च ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है SU साउंड, सॉरी यहाँ पर साउंड बूस्टर। यहाँ पर आपको साउंड बूस्टर करके लिखना है। जैसे कि हम माइक बोल दिया क्योंकि थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था, तो यहाँ पर साउंड बूस्टर लिख दिया। लिखने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत एप्लीकेशन है, तो यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन यूज़ करना है। जो सा एप्लीकेशन यहाँ पर देखो, वॉल्यूम बूस्टर, ठीक है। अगर आप अभी बोलोगे कि एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहना पड़ेगा क्या, नहीं रहना पड़ेगा, या डिलीट कर देंगे या इंस्टॉल कर देंगे एप्लीकेशन, आपको क्या करना पड़ेगा। इस एप्लीकेशन को आप पहले देखो 3 MB का है आपको मोबाइल में। अगर थोड़ा सा भी जगह में आप रख दे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। जस्ट आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने जो इंस्टॉल कर लेना पड़ेगा, जो भी है, ठीक है। डाउनलोड इंस्टॉल एक ही होता है, ठीक है। तो चलो हम इंस्टॉल कर लिया और यहाँ पर देखो 5G चल रहा है। हाँ, 5G चल रहा है, उसलिए थोड़ा जल्द हो गया। तो यहाँ पर देखो मेरा वॉल्यूम बूस्टर जो है इंस्टॉलेट हो गया। हम अभी जाएंगे यहाँ पर, देखते हैं मेरा होम स्क्रीन के अंदर एप्लीकेशन आया या अभी तक नहीं आया। तो चलो कहाँ गया, ये देखो वॉल्यूम बूस्टर। तो वॉल्यूम बूस्टर के ऊपर जस्ट आपको क्लिक करना है, जो एप्लीकेशन आप डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर अलाउ कर देना है आपको, जो भी अलाउ होगा। और यहाँ पर देखो ऊपर मेरा वॉल्यूम है 75। जैसे कि हम यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ा रहा हो तो बढ़ रहा है और कमा रहा हो तो कम रहा है, ठीक है। और नीचे जो बूस्टर है ये 1% है। इस बूस्टर को आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इस टाइप से बड़ा लेना पड़ेगा। ज़्यादा नहीं बढ़ाना है, आपका मोबाइल हिसाब से बढ़ाना है। अगर आपका बहुत अच्छा मोबाइल है, मतलब मानो कि 10,000 20,000 का समथिंग मोबाइल है, तो आप थोड़ा इतना बढ़ा सकते हो, 45 या 50 इस टाइप से बढ़ सकते हो। अगर आपका बहुत लो क्वालिटी का तो इस टाइप से बढ़ सकते हो। हम थोड़ा मीडियम में रख दिया 30 में, ठीक है, 32 में। तो चलो उसके बाद आपको जस्ट कुछ नहीं करना, सेटिंग ऑप्शन क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ से जस्ट निकल जाना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कैसे हम निकल गया तो यहाँ पर मेरा जो काम पूरा हो गया। इसी टाइप से आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन यूज़ करना है एक बार, और इसे जैसे कि हम बूस्टर को बढ़ा दिया, उससे आपको बूस्टर को बढ़ा देना है, ठीक है। और आपका जो साउंड है उसको कम कर देना है। जैसे कि मैं कम करके बूस्टर को ऑन किया, तो इसे आपको साउंड कम करके बूस्टर को बढ़ा देना है, ठीक है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक कमेंट कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और ऐसे में मेरा एक घर पे मोबाइल था, उस मोबाइल का नाम है क्या, स्पार्क, टेक्नो स्पार्क, ठीक है। उसमें भी साउंड का प्रॉब्लम हो रहा था। इस एप्लीकेशन हम जैसे यूज़ किया तो साउंड जो था पहले से 2 गुना बढ़ गया, ठीक है। गाइस एक बार प्लीज़ ट्राई करके देखो, काम आ जाएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।